सो हेलो गाइस, आज हम लोग घोस्ट वाला ऐप डाउनलोड करके अभी उसको खेलने वाले हैं। हम लोग देखेंगे इस पूरे कमरे में कहीं भी लाइट नहीं चल रही है और बस ये गेट भी बंद करने वाले हैं हम रिसेंटली। सो बस अभी हम लोग गेम भी स्टार्ट करने वाले हैं। गेम स्टार्ट ही यस। अरे पकड़ी कैमरा पकड़ तेरा मैं बस ले भाई डर गई